सो हाय गाइस, मैं हूं रूपाली और आप देख रहे हैं बॉलीवुड कलर इंस्टा लाइव। तो आज फिर हम आपके साथ लाइव हैं और आज हमारे साथ बहुत ही टैलेंटेड एक्ट्रेस पायल घोष हमारे साथ लाइव आएंगी और हम उनसे खूब सारी बातें करेंगे। तो आप कुछ भी उनसे पूछना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वैसे बहुत सारे मेरे साथ लोग लाइव आ गए। हाय मलेश, हाय अंशाली, हाय हाय पीयू, आई एम फाइन, हाउ आर यू ऑल। तो पायल अभी कुछ ही देर में हमारे साथ लाइव आने वाली हैं, जुड़ने वाली हैं। तो आप उनसे कुछ भी पूछना चाहते हैं आप हमें कमेंट कर सकते हैं। पायल के बारे में बात करें तो पायल बहुत सारी लैंग्वेजेस में मूवी कर चुकी हैं और भी बॉलीवुड में भी उन्होंने रिसेंट मूवी की है। तो एंड शी इज़ वेरी गॉर्जियस रियली। तो अभी हम बातचीत करेंगे पायल के साथ। स्टिल आप लोग मेरे साथ जितने और लोग जुड़ सकते हैं जुड़िए, आइए। Yes, hi Fardeen, hi, hi all. I'm good, good. How are you all? Great. Okay. हाँ, पायल बस हमारे साथ अभी कुछ ही देर में आने वाली हैं लाइव। Yeah, we are waiting for पायल। शाह बोल रहे हैं प्लीज डू माई टेक माई क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन है आपका शाह, आप हमें बताइएगा प्लीज। हम जरूर कोशिश करेंगे पायल से पूछने का। और बस पायल अभी कुछ ही देर में हमारे साथ लाइव जुड़ने वाली हैं। हाय निहारिका, आई एम फाइन, हाउ आर यू निहारिका, ऑल गुड। हाय दुष्यंत, हाय एवरीवन। यस ओके, सो आर्शा व्हाट इज योर क्वेश्चन, आप पायल से क्या पूछना चाहते हैं? हाय नवी, आई एम फाइन, हाउ आर यू? हाय तश्मा, हाय केवल, हाय पायल, हाउ आर यू? हाय, आई एम गुड, हाउ आर यू? ऑल गुड। सो लुकिंग वेरी प्रिटी टुडे। थैंक यू। You're also looking very gorgeous in red. Oh, thank you. So, what's up? What's all doing in lockdown? It's all lockdown. yeah, nothing. Yeah, like, but I'm at home. They have to do all the household work and like cooking, brooming, cleaning utensils, everything. And okay. Then I have to do my exercises also. Diet is not happening properly, but still trying to eat as healthy as possible. Because, you know, vegetables are also not easily available. Yes. And everything is actually closed, na? So it's not possible to take vegetables and all. So what else are you cooking like? You love cooking? I have never ever cooked. I had no interest in cooking. But now I realize that I am a good cook too. I can cook delicious foods. Wow, so मुझे लग रहा है कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद मैं आती हूँ डिनर करेंगी। एब्सोल्युटली, यू आर मोस्ट वेलकम। आज मैं कहीं पे पढ़ रही थी कि इट्स रिटन कि जब लॉकडाउन शुरू हुआ था तब पूछा गया कि व्हाट कुड यू मेक एंड द पर्सन सेड लाइक नूडल्स। अभी आफ्टर 24 डेज ऑफ लॉकडाउन पूछा गया कि अभी क्या बना सकते हो एंड द पर्सन इज सेइंग बिरयानी। Same happened with me. And biryani ke alawa bhi there are so many dishes like people are working. Because actually kya hai na, pura din abhi hamare paas bahut zyada fursat hai. So we can all cook. Otherwise kya hota hai na, jaise agar dekha jaye to aapka bhi schedule bahut zyada busy rehta hai. Shooting subah se shaam tak we are going for shooting and everything. Abhi kya bhi our time for ourselves also. So abhi proper time hai hamare paas hamare liye. So what about fitness? Fitness को कैसे रखते हो अभी? क्या कुछ? I was doing lots of like 40, 50, 60 Surya Namaskar and some. Oh my god, daily? Yeah, I was doing that. Oh. Now what I was doing that from the day the lockdown started, from the curfew day. So now I thought ki no, what I will do is will change a bit. So I've stopped the yoga for some days and started walking within in my society.
So going down and walking, because we have a big society, so that's the reason, you know, that's very easy for us to be within the gate and, you know, take a good walk. Someday, one day I did 10 kilometer, one day 9 kilometer, yesterday I did 7 kilometer. My God. I'm very good at walking. Even I walk, I can walk like for 13, 14, 15 kilometers. Oh my God. I do treadmill. I do the week mein ek din, do din treadmill only I do. I will do weekly, like I will do 4 to 5 days, but I only do, and that is only 2 to 3 kilometers. Okay. Treadmill is actually very boring, you know, like you are at on the same place and doing the same exercise, you know, that. But if you're walking, then you can see the nature, you know, chirping of birds, and it make you feel more, I mean, I think it makes you feel more nice and, you know, comfortable, because you're getting enough space. Yeah. So fans are saying hi to you. They are sending you hearts. So just say them hi and hello, everyone. They all are waiting for you. Fans are saying hi and hello to you, no? Hi, everyone. Hi, I love you all. So they are sending you hearts, and somebody saying you're looking very gorgeous, very sweet. Yeah, she is very beautiful. Seriously, Payal is beautiful. Yes. So Payal, like, you are from Bengal, huh? So how did you start your acting? How did you start your career into acting? It was from childhood that you have to come into acting, or what was it? I was in school and I gave my exam for 12. And then I thought, like, in my family, generally girls get married at the age of 18. And I knew that I'm almost going to be 17, and then one more year, and have so many, you know, like rishtes, you say, now it was coming. Itne saare the ki mere papa ko sochna pad raha tha ki, you know, like, kaun sa better rahega, and all are bigs, and they're the pillars of Calcutta, and they're also our distant relatives, so like that. Okay. Mujhe pata tha, mere cousins ko, sabko pata tha ki haan, ghar pe mere chacha बोल रहे हैं, चाचा चाची भी डिस्कस कर रहे हैं, और सो दे वर टेलिंग मी एवरीवन कि अरे ये सब हो रहा है घर पे, तो तेरी तो पक्की शादी होने वाली है. तो मैंने सोचा कि अब क्या करे, तो दे ऑल्सो गेव मी सम मनी, एंड मेरे पास भी कुछ था, सब मिला के मैंने एक जेट एयरवेज का टिकट लिया और सीधा बॉम्बे. एंड आने के बाद माई कजिन यूज टू स्टे हियर इन बॉम्बे, तो उसके पास आई थी. Then somehow she managed everything at home, and my jija, he managed. And then I joined Kishore Namit sir, or I started taking the acting classes. Or then in between also I got this, you know, like, matlab uske 7-8 days se mujhe offers sare milne lagte. So what was the reaction of your parents? Like, tab to bahut gusse mein hoenge, but abhi unka kya reaction hai? तब तो मेरे पापा ने 6 महीने मुझसे बात तक नहीं की, मतलब मुझसे गुड मॉर्निंग. अब मेरे पापा व्हेनेवर ही गेट्स अप, यूज्ड टू गेट्स अप एंड यूज्ड टू लुक एट मी, मुझे मेरा पहले मेरा चेहरा देख के वो निकलते थे, उठते थे. आई मीन, लेकिन वो पापा द सेम डैड डिडंट इवन टॉक टू मी फॉर 6 months बिकॉज आई केम हियर. अभी एवरीथिंग इज फाइन, दैट हेल्प्स मी अ लॉट. एंड वेट, कभी भी मुझे कुछ भी जरूरत होते है तो पापा बहुत हेल्प करते हैं, एंड दे आर हैप्पी ऑल्सो, क्योंकि चीजें इतना इजी तो है नहीं फिल्म इंडस्ट्री, यू नो. लेकिन जब चीजें ठीक ठाक हो गया है, तो यू नो, लाइक, नाउ दे आर इवन लाइक हैप्पी, एंड लाइक दे फील बेटर. हां, दे फील प्राउड आल्सो. या, एब्सोल्युटली. आई टोल्ड देम, लाइक, देखा, अभी लास्ट 2-3 जनरेशन ने कुछ किया नहीं है, अभी वापस मैं कर रही हूँ, सो यू शुड बी प्राउड. आई एम नॉट योर डॉटर, आई एम योर सन. लेकिन नो नो, यू आर माई, यू आर मोर देन अ सन. मेरे पापा तो हमेशा बोलते थे, एंड माई डैड लव यू मीन्स लव्स मी सो मच, कि मेरे पापा ऐसे बोलते थे कि कोई लड़का मेरी बेटी को देखने नहीं आएंगे, मेरी बेटी जाएगी लड़का देखने. सो ही लाइक, आई हैव बीन ब्रॉट अप लाइक दैट. Because coming from Calcutta and to Mumbai, actually, it's somewhat difficult, because वहाँ की upbringing और यहाँ का atmosphere is totally different.
है डिफरेंट, लेकिन मेरी बुआ ने फिर बाद में एक दिन बोल रही थी कि अच्छा ही हुआ तू बॉम्बे गई, तू हमारे यहाँ के है ही नहीं क्योंकि कैलकटा इज वेरी कंजर्वेटिव प्लेस, और मैं बिल्कुल भी कंजर्वेटिव माइंडेड कभी भी नहीं थी, बचपन से नहीं थी. मुझे हमेशा शॉर्ट ड्रेसेस पहनना पसंद है, मुझे बहुत स्टाइल करना पसंद है, मेकअप करना पसंद है. मेरे घर में ऐसे कोई नहीं करते थे, तो यू नो लाइक, तो बाद में जब मेरे आने की यहाँ पे आ गई, फिर मैं वापस जब तब मैं ग्रेजुएशन भी कर रही थी, तो मेरी बुआ ने बोला अच्छा ही हुआ यहाँ पे तू रहने की लायक नहीं है कैलकटा में, तेरे तेरे लिए बॉम्बे ही ठीक है. ओके, सो आई थिंक यू फर्स्ट स्टार्टेड विद सम इंग्लिश मूवी, जो सबसे पहला डेब्यू था आपका वो इंग्लिश मूवी से था, सो जस्ट टेल अबाउट दैट एक्सपीरियंस, हाउ वाज इट? आई वॉज इन किशोर नमित सर क्लासेस चल रहा था, तो दिस बीबीसी टेलीफीचर फिल्म वाले ना हमारे यहाँ पे स्कूल में आए थे, एंड देन दे सॉ मी एंड दे सेड विल टेक पायल फॉर द फिल्म. बीबीसी टेलीफीचर फिल्म इट वाज ऑन ईस्ट इंडिया कंपनी एंड शॉन विन वाज द हीरो. आई वाज लाइक ओ माय गॉड ये कैसे हो गया, शॉन विन के साथ फिल्म मिल गया हमें. तो हम लोग जेम्स बॉन्ड वगैरह में शॉन विन को देखते थे, एंड दैट गाय यू आर गोइंग टू एक्ट विथ हिम, आई मीन आई लाइक ओ माई गुडनेस ये क्या हो गया. आई वॉज सो हैप्पी, आई वॉज सो हैप्पी सो हैप्पी. आई सेड यस इमीडिएटली, एंड आई थिंक विद इन एक एक महीने के अंदर दे स्टार्टेड शूटिंग. Oh, that's great. एंड यू And नो वेर यू शॉट did दैट, वी शॉट you दैट इन have? खजुराहो. Oh, wow, it's a beautiful place. Yeah, very beautiful. Means I never been to. I heard so much about Khajuraho because they have a huge space, na, and it has to show that periodical film thi na, so इसलिए they had to take some historical. स्टैचूज वगैरह पूरा दिखाना होगा उसमें. Very nice. ओके, एंड हाउ वाज योर लाइक इट्स वर्किंग इन एक्सपीरियंस वाज वर्किंग इन कनाडा और तमिल और साउथ की मूवीज में, कैसे एक्सपीरियंस रहा, कैसे अमेजिंग. गए भी उसमें, हाउ वाज इट लाइक, बिकॉज यू वर्क इन इंग्लिश एंड देन हाउ कम इनटू दीस मूवीज? तो अभी तब तक मुझे मतलब दिस माय तेलुगु, माय फर्स्ट फिल्म वाज तेलुगु फिल्म प्रयाणम, तो वो भी ऐसे ही हुआ है. तो उसी टाइम पे ही मेरी एक फ्रेंड, शी सेड लाइक शी वाज क्वाइट ओल्डर दैट टाइम, शी वाज लाइक 24 25, बट आई वाज वेरी स्मॉल. तो मुझे बहुत प्यार करती थी, मतलब बहुत ज्यादा प्यार करती थी. तो मैंने बोला कि मुझे भी दिखाओ ना कैसे ऑडिशन वगैरह होता है, एंड शी वाज ट्राइंग हर लक, एंड बट दैट टाइम शी वाज ऑल्सो इन एक्टिंग स्कूल विथ मी. तो मैंने बोला प्लीज मुझे दिखाओ ना कैसे होता है, तो शी सेड ठीक है बच्चा मेरे साथ आ जाना अभी, आई एम गोइंग फॉर ऑडिशन तो तुम भी देख ले. मैंने बोला ठीक है. मैं गई और डायरेक्टर स्वामी एंड डायरेक्टर से आई वांट दिस गर्ल, तो जो कोऑर्डिनेटर थे वहां पे वो बोले कि लाइक और अच्छी फिल्म, मैं नेशनल अवार्ड विनिंग डायरेक्टर है, तुम्हें करना है. मैंने बोला नहीं मुझे नहीं करना है, मुझे साउथ के बारे में कुछ नहीं पता, मैं क्या करूंगी साउथ की मूवी. मैंने ना कर दिया था. वापस 3 महीने बाद वापस देखे, एंड देन दे सेड यू डोंट वरी, तुम हम लोग विल टेक केयर ऑफ यू, यू कैन ब्रिंग योर पेरेंट्स अलोंग विथ यू इन द शूट, यू डोंट हैव टू वरी अबाउट एनी थिंग, एंड द डिरेक्टर इज अ नेशनल अवार्ड विनिंग डिरेक्टर, विल लर्न अ लॉट फ्रॉम हिम, सो विल टेक केयर ऑफ यू, तो प्लीज डू. एंड डिरेक्टर के दिमाग में एक बार मैं बैठ गई, दे हैव गॉन थ्रू मीन्स पूरा बॉम्बे घूमने के बाद भी अगेन दे केम बैक टू मी, एंड वंडर कर देन लाइक दे कॉल, मैं घर पे भी फोन करके दे हैड अ टॉक विथ माय डैड and convince kiya ki you anybody from your family can come, no problem with us, we'll take care as a child only. So fir maine ha kiya, so I got that film, that film turned out to be hit, and then uske baad sare film uske film se hi mil gaya mujhe. Wow, that's great. So kuch difference lagta hai in Bollywood, Tamil, South or English, in some logo mein kuch aisa difference hai? इंग्लिश फिल्म मीन्स बीबीसी वाला फिल्म में लाइक दे आर वेरी प्रोफेशनल, सेम एज साउथ. साउथ इज एक्सट्रीमली प्रोफेशनल, दे मतलब सब कुछ उन लोगों को पता होता है कि क्या करने वाले है क्या नहीं करने वाले है, कल शूट क्या है, कितना टाइम तक शूट होगा, क्या क्या चाहिए. दे आर वेरी ऑर्गेनाइज, वेरी पंक्चुअल, जो मैंने बॉलीवुड में थोड़ा कम ही देखा ये चीज. बट बॉलीवुड में मैंने दो ही फिल्म किया, उसमें से अभी मैं बोल नहीं सकती एग्जैक्टली सबके लिए सेम है कि नहीं, लेकिन साउथ में मैंने काफी सारे फिल्म किए हैं, तो आई नो लाइक साउथ में अगर इफ यू आर शूटिंग इन द मॉर्निंग से फ्रॉम 8 o'clock इन द मॉर्निंग, 8 बजे 8 बजे अगर कॉल टाइम है तो 8 बजे ही शूट शुरू होता है. मे दैट बी अ सुपरस्टार और एनीबडी, दे विल कम ऑन टाइम एंड वी स्टार्ट द शूट ऑन टाइम एंड देन दे विल पैक इट अप बाय 6 o'clock.
उसके बाद नहीं होता है. हमारे यहाँ पे जैसे शूट शुरू हो गया फिर कब खत्म होगा कोई ठिकाना नहीं, नेक्स्ट डे भी खत्म हो सकता है, वहां पर ऐसा बिल्कुल नहीं. और अगर नाइट शूट हुआ तो उस हिसाब से टाइम स्केड्यूल उस हिसाब से बनता है, तो यू नो लाइक प्रेशर ज्यादा किसी पे नहीं आता है. वेरी वेरी नाइस वे, मतलब उन लोगों का काम करने का तरीका इज वेरी नाइस, वेरी प्लान के प्रॉपर, वेरी वेरी ऑर्गेनाइज, वेरी ऑर्गेनाइज. अच्छा, यू वर्क विद ऋषि कपूर, परेश रावल एंड वीर दास ऑल्सो, सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? अमेजिंग. एक तो मैं ऋषि कपूर सर के साथ, परेश जी के साथ फिल्म कर रही थी, वो तो अलग ही मतलब फन था. एंड वो भी मेरी फर्स्ट फिल्म थी और वहां पर आई एम गेटिंग टू वर्क विद दिस वेटरन्स, तो यू नो लाइक आई वाज वेरी हैप्पी. बट मुझे बोला गया ऋषि सर के सामने थोड़ा कंट्रोल रहना, वो बहुत गुस्से वाले हैं, ये वो, आई वाज वेरी डरी हुई थी. लेकिन जब मैंने शूट शुरू किया ना, देन आई स्टार्टेड नोइंग हिम, ही इज अमेजिंग पर्सन एंड मुझे बहुत अच्छा लगा. ही इज सो कोऑपरेटिव, ही ऑलवेज मेड मी फील कंफर्टेबल ऑन द सेट, हैड अ ग्रेट टाइम वर्किंग विद हिम. परेश जी तो मेरे पापा ही बने थे, उनके साथ तो एक्टिंग लगता ही नहीं था. और बहुत हम लोग मतलब किसी मतलब परेश जी में तो कोई मतलब ही इज सच अ बिग स्टार, वैसा कुछ एटीट्यूड भी नहीं है, वेरी डाउन टू अर्थ, वेरी हम्बल एक्ट, मतलब इतना बड़ा ही सच अ बिग स्टार ऐसा फील ही नहीं होता है. और ऐसे हम बातें करते थे, इधर उधर की गप्पे मारते थे. और परेश जी के साथ एक्टिंग करने का टाइम में एक्टिंग करना ही नहीं पड़ता था. आई यूज टू फील लाइक जैसे ही चालू होते ना, जैसे वो एक्टिंग शुरू करते थे ना, मुझे लगता था ये मेरे पापा ही है. मतलब आई यूज टू गेट इन टू द कैरेक्टर. सो ही सच अ नेचुरल एंड सच अ नाइस एक्टर कि सामने वाले के लिए भी इजी हो जाता है एक्टिंग करना. तो बहुत अच्छा. और वीर इज ऑल्सो वेरी नाइस एंड ही मीन्स ऑल ऑफ देम आर एब्सोल्यूट स्टनिंग एक्टर्स. सो इट वाज लवली वर्किंग विद देम. ओके, कुछ ऐसे लैंग्वेजेस की वजह से, क्योंकि इतनी सारी लैंग्वेजेस में आपने काम किया है, तो कुछ कहीं डिफिकल्टी आई लैंग्वेज की वजह से? हाँ, तो साउथ जब मैंने चालू की, मतलब व्हेन आई स्टार्टेड विद साउथ, तो साउथ वाज साउथ लैंग्वेजेस वर हिब्रूज टू मी. मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता, बट दे हेल्प अ लॉट. उन लोग इंग्लिश में लिख के देते थे और देन उसका मीनिंग भी बताते थे. असिस्टेंट डायरेक्टर यूज्ड टू कम, ही यूज्ड टू एक्सप्लेन मी एवरी सीन्स, लाइक कल ये सीन करने वाले हम लोग, तो उसका डायलॉग्स मुझे बता देते थे. और मैं क्या करती थी, सारे डायलॉग्स मैं पहले से मंगवा लेती थी शूट से पहले. तो एक महीना मैं याद करती थी हर डायलॉग, जितने भी मेरे डायलॉग्स थे मैं घर पे बैठे बैठे याद करती थी. फिर जब मैं जब जाती थी तो वो लोग मुझे अच्छा से समझा देते थे कि इसका मीनिंग ये है, ऐसा है. पहले मैं रट्टा तो मान लेती थी बिना समझ के, लेकिन उसके बाद ये समझाते थे तो चीजें इजी हो जाते थे. एक्टिंग के लिए भी इजी हो जाते, मुझे डायलॉग डिलीवरी के लिए भी इजी हो जाता था. लेकिन वो बाद में डब होता है, बिकॉज आई कैनॉट गेट द एक्सेंट करेक्ट. दे आर वेरी डिफरेंट लैंग्वेज देन आवर्स, लाइक बंगाली, हिंदी, गुजराती, पंजाबी स्टिल सिमिलर बहुत जगह, but the south is completely different. So if I talk about your roles, to kaun sa bahut zyada challenging tha abhi tak role? I did a Kannada movie jahan pe mujhe I had to play a character of a housewife who has a slick personality, and I was the main protagonist of the movie. So the whole movie was on me. To mujhe wo jo, you must watch the film or the trailer. तो मुझे वो कभी कभी बहुत घरेलू लड़की और कभी कभी मैं पूरा यू नो लाइक पागल जैसे हो जाती थी. इट वाज, इट हैड लॉट्स ऑफ ग्राफ एंड अलोंग विद दैट इट हैड लॉट ह्यूज अपॉर्चुनिटी फॉर एक्टिंग. एंड आई पीपल से आई हैव डन एक्सीलेंट जॉब. एंड इवन द दैट टाइम सीएम ऑल्सो ऑफ कर्नाटका मुझे बहुत प्रेस किए थे और मुझे स्टेट अवार्ड्स के लिए नॉमिनेशन भी किया गया था, लेकिन बाद में वो कैंसिल कर दिया क्योंकि आई डिडंट डब इट. बट मुझे मेरे दैट डायरेक्टर वाज आल्सो अ नेशनल अवार्ड विनिंग डायरेक्टर, वेणुगोपाल जगन्नाथ राव. तो उन्होंने मुझे बताया था, पहले आई एम वेरी सैड, यू हैव डन सच अ ग्रेट जॉब, फिर भी यू मीन्स बिकॉज ऑफ द डबिंग थिंग यू कुडंट गेट इट, बट आई वॉज श्योर दैट तुम्हें जरूर पक्का ही तुम्हें ही मिलता ये अवार्ड. So, अच्छा, who is your favorite director with whom you want to work? Nowadays, like actually, मैं जिनके साथ सच्ची में बहुत दिलो जान से दो director के साथ काम करना चाहती थी, दोनों में से एक भी अभी नहीं है. एक तो यश जी, यश अंकल, एंड दूसरा ऋतुपर्ण घोष. ओके,
या तो ये इन दोनों के साथ मेरा काम करने का बहुत मन था, अभी दोनों ही नहीं है. अपार्ट फ्रॉम दैट अभी नए डायरेक्टर्स आर कमिंग अप विद डिफरेंट. एंड हाँ, लव स्टोरीज तो आजकल बनना भी बंद हो गया, पता नहीं अभी तो बहुत चेंज हो गया. बीइंग अ लेट 90s किड, मैंने बहुत अच्छे अच्छे मूवीज देख के बड़ी हुई हूँ, तो वो चीज अभी तो बॉलीवुड में है ही नहीं, तो देखेंगे. So if I talk about your movies, so what content actually you search, like कौन सा content ऐसा अच्छा लगता है या कुछ ऐसा लगता है क्या कुछ देखकर final करते हो movie को? मुझे, मैं पहले हमेशा I made sure कि I'm doing a गर्ल नेक्स्ट डोर वाला कैरेक्टर. एंड मेरे जो लॉन्चिंग फिल्म्स होते हैं, जैसे साउथ में कभी भी मुझे कोई भी इंडस्ट्री में मैं लॉन्च हुई हूँ, आई मेड श्योर आई एम प्लेइंग अ गर्ल नेक्स्ट डोर, और आई मेड श्योर कि इट्स अ वेरी वेरी डिसेंट कैरेक्टर, नो ग्लैमर नथिंग. एंड आई हैव वर्कड इन एवरी ऑफ दोज फिल्म, चाहे वो पटेल की पंजाबी शादी हो, चाहे मेरी तमिल फिल्म हो, चाहे मेरे तेलुगु फिल्म हो, विदाउट मेकअप आई हैव वर्क इन ऑल द मूवीज. एंड बिकॉज आई फील कि मैं उससे रिलेट कर सकती हूँ. मैं आई लाइनर लगा के, लिपस्टिक लगा के, आई कैनॉट बी अ कॉलेज गर्ल वेयरिंग हाफ साड़ी. सो आई वॉन्टेड टू जस्टिस द कैरेक्टर. सो आई हैव नेवर मेकअप, आई हैव नेवर डन एनी काइंड ऑफ मेकअप फॉर एनी ऑफ दोज कैरेक्टर्स, एंड एवरीबडी लव्ड इट. एंड मुझे तो तेलुगु में लोग हारिका बोलते हैं, हारिका वॉज माई ऑन स्क्रीन नेम इन दैट फिल्म. So people relate so well. So मुझे बहुत अच्छा लगता है. You know, like this is what you get in as reward. When people start thinking you are the same girl, means तुम्हें तुम्हारा real life में भी तुम ऐसे ही हो. जब लोग ऐसे समझना शुरू करते ना, then you know you have done justice to the character. And it feel proud also, like it feel absolutely. You're working hard on that character, and it really means. So that is what you get means. being an actor, what do you want, what वापस क्या चाहिए, जो fans तुम्हें पसंद करे उस character में, उस role में, उन लोगों को अच्छा लगे, that is what, because we are here to entertain our fans, the audience, so वो चीज अगर हो जाता है ना, तो उससे ज्यादा कोई award कुछ मायने नहीं रखता, that is what that matters. So Payal, who's your favorite Bollywood actor with whom you want to work actually? Okay, that is all means from the day one till now and till I'm alive, it will be Shah Rukh Khan. Oh, wow. So his favorite movie? Dil Toh Pagal Hai. That is my most favorite. Then I like Chunks. There are so many DDLJ, all these films I love. But any day, Dil Toh Pagal Hai, that was the film, first film I have ever seen in theater. And that too was of Shah Rukh Khan and Madhuri Dixit, and they both are my favorite. And if I talk about Tamil and South, so who is your favorite Bollywood actor? Like, who is whom you want to work with? Tamil and Telugu. South, Tamil, I South love, actor. Yeah, in Tamil, I love Surya. He is a very good-looking actor and very good actor. Surya. Then there is Ajit Sir. And Tamil actors are amazing actually, and they all look good also. Or Telugu mein, I really really like Mahesh Babu. Maine bola bhi, next year I'm working with Mahesh Babu. Or Mahesh Babu, then I worked with Junior NTR. He is also amazing dancer, very nice person, lovely actor. South ke actors bahut acche hote, you know, like pata nahi, matlab itne acche acting karte hain bolo. Or then there are so many Allu Arjun and all, and there are so many friends of mine jo mere generation ke hai, bhi bahut young actors bhi hai, so wo sab mere friends hai. Wo log mujhe baad mein ye live hone ke baad phir mujhe phone karke bolte hai, oh hum logo ka naam nahi liya, you have so much attitude. इनमें से तो बहुत एक्टर्स है जो बहुत बड़े बन गए अभी, और मतलब मेरे साथ ही लॉन्च हुए होंगे, और अभी बहुत बड़े स्टार है साउथ के. Or they used to put my poster in their room. Oh, wow. So, अच्छा अभी अगर हम बात करें कि actors और सारा, तो what tips you want to give to the actors who are like struggling in this field? What you want to say? I would say like be very focused and make sure that you give go and give auditions.
डोंट गेट यू नो लाइक लड़की हो लड़का हो, मैं सबको यही बोलना चाहूंगी कि यहाँ पे बहुत फ्रॉड्स लोग हैं, फेक लोग बहुत है हमारी इंडस्ट्री में. और हमारे इंडस्ट्री वाले नहीं है वो लोग, लोगों को किसी एक्टर के साथ पिक्चर क्लिक करके दिखाएंगे कि मैंने इनके साथ पिक्चर की, इनके साथ मैंने फिल्म ही कर लिया. और करने वाले बहुत झूठ बोलते हैं, तो उन लोगों से बच के रहिए, प्रॉपर ऑडिशन दीजिए. और वैसे जब लिंक बनते रहेंगे ना तो ऑटोमेटिकली फिल्म फिर वो प्रॉपर राइट जगह पे आप पहुंच जाओगे. लेकिन वो बहुत कॉफी शॉप में बैठ के लोग बहुत स्टोरी बना देते हैं, ये मेरा स्टोरी है, ये प्रोड्यूस करने वाले, ये डेट पे रिलीज होने वाले, वो फिल्म कभी बनती भी नहीं, रिलीज भी नहीं होते. एंड मतलब आई हैव सीन पीपल वो अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं एक एक प्रोजेक्ट के पीछे. तो ये सब नहीं करने की जरूरत ही नहीं है. बी फोकस, डू वॉट एवर आर मीन्स द नेसेसरी थिंग्स, लाइक फोकस ऑन योर एक्टिंग, उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करो, डांस, अगर कुछ हॉर्स राइडिंग सीखना हो, स्विमिंग सीखना हो, ये सब चीजों में अपने आप को फोकस करो, फिगर अच्छा रखो, स्किन ठीक रखो, एंड लाइक एंड प्रॉपर जगह जाओ, गिव प्रॉपर ऑडिशन. पहले नहीं मिलेगा, पहले फेल होगा, सेकंड फेल होगा, थर्ड फेल होते होते एक दिन हो जाएगा, बट बी एट द राइट प्लेस एंड डोंट गेट मिसयूज्ड. राइट, ओके. पायल, यू लव सिंगिंग? सॉरी, सिंगिंग पसंद है आपको? यू सिंगिंग? आई एम अ बैड सिंगर, आई एम अ वेरी बैड वॉइस. जो आई कम फ्रॉम अ वेरी, माय मॉम वाज अ क्लासिकल सिंगर, माय मेरे नानी के घर में सब क्लासिकल सिंगर्स है. लेकिन मुझे मेरी मामी ने कोशिश की थी लेकिन मुझसे नहीं हुआ एक्चुअली. तब मैं बहुत हम लोग मतलब एक दो साल से यू नो यू हैव मतलब मास्टर जी घर पे आते हमें गाना सिखाने के लिए. लेकिन मैं दो तीन साल में सबको पता चल गया था इसका इससे नहीं होगा गाना वाना. बट आई एम अ वेरी गुड डांसर. मैं भरतनाट्यम की हूँ एंड मैंने पूरा कोर्स कंप्लीट किया है एंड आई एम गुड एट इट. तो सिंगिंग मतलब हाँ, मैं बाथरूम सिंगर उतना तो होगा. बिकॉज फैंस आर आस्किंग ब्रिज किशोर, रोहित एंड दे ऑल आर आस्किंग टू प्लीज सिंग अ सॉन्ग, टेल पायल टू सिंग अ सॉन्ग. अच्छा, ओके. सिंग एनी टू योर फेवरेट सॉन्ग, एनी टू लाइंस. माय आई हैव मेनी फेवरेट सॉन्ग्स, बट आई मीन चांतर इज माय फेवरेट सॉन्ग, बट मैं कुछ और गाती हूँ. ओके ओके. अच्छा, इट्स अ बैड वॉइस, वी हैव टू टेक यू, यू गाइस हैव टू टेक इट. कसम की कसम है कसम से, हमको प्यार है सिर्फ तुमसे. अब ये प्यार न होगा फिर हमसे, लोग कहते हैं पागल हूँ मैं ये भी न जानूं, दिल लुटाया है मैंने अब किसी की न मानूं, दिल ले लेकर के मैंने. I forgot. Wow, it's amazing. You sing well, seriously. I'm, I'm, I'm not still. Thank you. No, hey, what melodious voice. Uh, अच्छा अभी पहले लॉकडाउन खुलने के बाद व्हाट फर्स्ट थिंग यू विल डू, व्हाट आर यू मिसिंग इन लॉकडाउन? Uh, first thing is like, um, I'll go around in the area around, uh, my building, you know, my society. And I'll see to this. Actually, I told my watchman, जो हमारे guards हैं, उनको मैंने बोला है कि किसी को ऐसे खाने की तकलीफ हो, कुछ भी हो, हमें मुझे जरूर बताना. और मैंने उन लोगों को भी मतलब I have given them some money and said like किसी को ऐसे देखोगे तो जरूर, चाहे वो street dogs हो या कोई गरीब family हो जिनको तुम लोगों को लगे, क्योंकि because I'm not going out. तो please do take care of them. अभी मैं एक बार बाहर जाके ये देखना चाहती हूँ कि एवरीबडी इज फाइन, किसी को कोई तकलीफ तो नहीं है. अगर तकलीफ है तो मैं क्या कर सकती हूँ. एंड आफ्टर दिस थिंग्स आर सॉर्टेड देन आई वुड लव टू गो टू मालदीव्स और दुबई और लंदन और यूरोप एनीवेयर और टू गो आउट ऑफ इंडिया. मेरे सारे प्लान अप्रैल में मतलब आई थॉट लाइक मेरा शूटिंग भी शुरू होने वाले थे सारे फिल्म के अप्रैल से. आई थॉट ठीक है उसके टाइम उससे पहले एक बार दो तीन दिन पेरिस घूम के आती हूँ, और उससे पहले मालदीव तो पक्का था मार्च में, दोनों ही गया मेरे हाथ में. सो इफ आई टॉक अबाउट योर मूवीज, अभी क्या कुछ प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं?
अभी क्या पेंडिंग है? आई एम लाइक आई एम टू स्टार्ट विद जय माता दी, स्क्रिप्टिंग चल रही है फिल्म की, लेकिन आई हैव बीन फाइनलाइज्ड. देन आई हैव अनदर हिंदी मूवी जिसके बारे में मैं अभी दिस मोमेंट नहीं बोल सकती क्योंकि मुझे भी बहुत सारे डिटेल्स नहीं पता है, बट इट्स अ रीमेक ऑफ अ साउथ मूवी एंड देन टू साउथ इंडियन मूवीज एंड बाकी बहुत सारे मूवीज की भी बात हो रही है, तो मोस्टली सब कुछ फाइनली हो जाएगा. वाओ ग्रेट पायल. सो पायल थैंक यू फॉर कमिंग लाइव एंड ऑल द बेस्ट. हम जल्दी आपकी मूवीज को देखें और पक्का लवली टॉकिंग टू यू. Yes, and Jai Mata Di is coming this year, or I think shooting will start this year, right? Shooting nahi, abhi chalu hi nahi. They are working on the script, will be starting soon. Kyunki beech mein actually had gained lots of weight. We had to start with Jai Mata Di before only, but after I gained weight, I said no, I'm not gonna shoot right now. तो वैसे तभी कास्टिंग काफी सारे फाइनल हो गए थे, वो सब चेंज करना पड़ा. एंड द प्रोड्यूसर वाज लाइक ही इज लाइक नो आई वांट पायल एनी हाउ इन द फिल्म. सो लेट्स सी. So now I'm fine. So I'm fine. Thank you so much. Lovely talking to you. Yes, and I would like to say everyone, please follow the lockdown rules. Please don't venture out unnecessarily. Please use mask if you are going out. Behave properly with policemen, with doctors, with nurses, and everybody who is helping us. Means going out of the way and helping us. They are just God to us. So please respect them. And give all the honor they deserve. Thank you. Namaste. Chalo, bye. Take bye. Care. Be safe. You too. तो ये थी पायल और हमने बातचीत करी पायल से. पायल से जाना कि वो क्या कुछ कर रही है लॉकडाउन में और उनके क्या क्या प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं. तो आपको कैसी लगी पायल हमें बताइएगा. और मैं आपको बता दूं कि मैं फिर आपके साथ रोहित कौर के साथ 7 बजे लाइव आने वाली हूँ, जो कि बाबी जी घर पर हम तिवारी जी के उसमें हम उनको रोल में देखते हैं और सबके फेवरेट है. तो आप उनसे क्या कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तैयार रखिएगा क्वेश्चंस और मैं आपके साथ फिर 7 बजे लाइव आऊंगी. तब तक के लिए बाय.